लोकप्रिय आमदार सुरेश अण्णा धस यांना वाढदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा माजी सभापती इखापे मित्रमंडळ जिल्हा परिषद दौला वडगाव तसेच आमदार सुरेश यांच्या वाढदिवसानिमित्त दौला वडगाव येथे गौतमीताई पाटील यांच्या सांस्कृतिक कार्यक्रमाचं आयोजन करण्यात आलं आहे तरी सर्वांनी या कार्यक्रमाचा अवश्य लाभ घ्यावा आयोजक माजी सभापती अशोकदादा इथापे मित्रमंडळ दौला वडगाव गट बाळासाहेब आंबेडकर हे चर्चेला बसणार आहेत हे ना महाविकास आघाडीमध्ये वंचित बहुजन आघाडीचा समावेश झालेला आहे तीस तारखेच्या ता बैठकीत त्या वंचितचा अधिकृतपणे समावेश केलेला आहे त्याच्यामुळे आता वंचित बहुजन आघाडी हा महाविकास आघाडीचा घटक आहे आणि आग, आज आम्ही सगळे एकत्र बसणार आहोत आम्हाला आनंद आहे की आज माननीय प्रकाश आंबेडकर स्वतः चर्चेत सहभागी होत आहेत आणि महाराष्ट्रात महाराष्ट्रातून भारतीय जनता पक्षाची हुकुमशाही हद्दपार करण्यासाठी स्वतः वंचित बहुजन आघाडी आणि माननीय प्रकाश आंबेडकर हे शर्थ करतात त्याच्यामुळे त्यांची जी मदत आहे त्यांची जी कुमक आहे ई फार महत्व आज आजनीय प्रकाश आंबेडकर सका साढ़े अकता सगाडी की आज बैठक है और प्रकाश आंबेडकर देखिए महाविकास सगाडी की इस प्रकार की बैठक एक महीने से हो रही है लगभग हम, हम हमारा जो मसूदा है ड्राफ्ट है वो अंतिम ड्राफ्ट हो रहा है सीट शेयरिंग का वंचित बहुजन आघाड़ी एडवोकेट प्रकाश आंबेडकर नेता है प्रमुख है तो महाविकास आघाड़ी में वंचित को भी हमने शामिल कर लिया तो आज के बैठक में सम्मानीय प्रकाश आंबेडकर जी भी शामिल होंगे और बातचीत में अब हिस्सा लेंगे और सीट शेयरिंग में हम आज हमारी बातचीत एक आ, इस तरह हम करेंगे कि हम सब लोग समाधानी रहेंगे तो मैं क्या देख सकता वीडियो को पूछ लीजिए ना ईडी एंटी करप्शन बीजेपी ने उनके ऊपर जो आरोप लगाए थे उस वक्त नेताओं ने जेल में भेजा था उनको और उनकी फाइल नहीं मिल रही है अभी अभी मैंने अंजलि जमाने का एक वक्तव्य सुना इस बारे में अब छगन भुजबल जी कौन से पार्टी में जाएंगे क्या करेंगे उस बारे में तो नहीं बोल सकता हूँ लेकिन वो बीजेपी का चेहरा बन सकते हैं ऐसे आपका कहना है अब अजित पवार बन गए असद मुसीफ उनका चेहरा बन गए भावना गौड़ी उनका भ्रष्टाचार ही बीजेपी का चेहरा और कुछ नहीं मैं इतना ही कहूंगा तो ही उनका चेहरा है और रहेगा और जो भ्रष्टाचार बीजेपी के साथ चलेगा वो पवित्र बन जाएगा बस जब कार्रवाई आ... कारवाई थांबव या सिटी महापालिकेचे अभियान ठीक है तो ये तो, लोग गेलेत कौरामध्ये हां और काय तो चंपई शोरे रंजन जो है वो शपथ लेंगे मुख्यमंत्री चंपई शोरे और दूसरी बात अरविंद केजरीवाल

करेगी ईवीएम और ईडी के सिवाय बीजेपी नहीं है ईवीएम और ईडी है तो मोदी और बीजेपी है ये नारा इस देश को देश में गुंज रहा है उसमें नई बात क्या है महाराष्ट्र हो झारखंड हो दिल्ली हो बिहार हो जो बीजेपी के साथ नहीं है उसके ऊपर ईडी रेड करती है सर मिलिंद देवड़ा कांग्रेस के आ, ने आ, का ने बाबा सिद्दीकी कहा जा रहा है कि एनसीपी में जाने की बात हो रही है तो एनसीपी में, में नहीं जा देखो एनसीपी शरद पवार जी की है वो अजीत पवार के गुट में शायद जा सकते है ऐसा आपके माध्यम से मैंने सुना है बीजेपी के साथ उसका मतलब वो बीजेपी के साथ जा रहा है देख लेंगे अब तक तो गए नहीं ना प्रवेश तो नहीं किया है ना कब है प्रवेश उनका कब शामिल होंगे? अभी तक खाली खबरें है हम खबरों पर विश्वास नहीं रखते जब जाएंगे तो देख लेंगे सीट खाली होगी वहां विधानसभा की और सीट खाली होने के बाद वहां शिवसेना जीतेगी ये पहली बात अगर ये बात सही है तो बीजेपी ये इसलिए कर रही है वहां जो लोकसभा की सीट है वहां के मुसलमान समाज में फूट डालने की एक कोशिश है और बाबा सिद्धिकी जैसे लोग अगर ये काम करेंगे तो समाज और देश उनको माफ नहीं करेगा कुछ महाराष्ट्र में तो सुबह चार बजे करते हैं कभी कभी अजीत पवार देवगिरी से निकलते है दोपहर को और पांच मिनट में कर लेते हैं शपथ विधि हाँ कर लेते हैं ना पांच पांच मिनट में लोग सो रहे हैं और वहां शपथ ले रहे हैं अजित पवार जी और देवेंद्र फडनवीस जी और यहां दोपहर को पांच मिनट में देवगिरी से निकल रहे हैं राजभवन जा रहे हैं और शपथ हो रहा है इसको पता तक नहीं लेकिन झारखंड में कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास पूरा बहुमत है पूरा टू थर्ड से भी ज्यादा लेकिन सरकार और मुख्यमंत्री जो तो है मीटिंग में ये डेमोक्रेसी है यह हमारा संविधान की धजिया उड़ाने का काम चल रहा है एक सरकार एक मुख्यमंत्री को अरेस्ट कर लिया आपने बिना वजह मुख्यमंत्री को और दूसरा मुख्यमंत्री उस पार्टी का जो अपना बहुमत दिखा रहा है राजभवन में जाकर उसको आप शपथ लेने से रोक रहे हो यह आपकी डेमोक्रेसी चलिए थैंक यू वेरी मच 在八十八十八。<laughs>